अलहमदल्लाबादी रिवायत पर गौर करें तो मालूम होता है कि मदीने की ज़िंदगी का भी या तो इब्तदाई वक्त है या दरमियाना टाइम है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गालिबन मदीने से थोड़ा बाहर हैं किसी अराबी को देखा कि कोई ऊँट का बच्चा है वो बेचने आया है आप आपने फरमाया बेच रहे हो क्या कहने लगी हाँ आपने उससे कीमत तय की और कहा कि यहाँ ठहरो और मैं रकम अभी ले आता हूँ आपके लिए ना जब वापस आए लाजिम है कुछ लगा है पाँच सात दस मिनट जो भी वक़ा हुआ होगा जब वापस आए तो देखा कि वो आरा भी किसी और से बात कर रहा है अपना ऊँट या ऊँट का बच्चा बेचने के लिए आप सल्ला फ़रमाया भाई तेरी और मेरी बात हुई है हमारी ज़बान हो चुकी और मेरा और आपका सौदा तय हो गया है उस पर ना अब आप एक दूसरे शख़्स से बात कर रहे हैं इसलिए फरमाया कि मेरी आपसे कोई बात नहीं हुई आपने फरमाया दस पंद्रह मिनट पहले जो भी वक्फा होगा कि मैं वादा करके गया हूँ तुझसे और तू अब इनकार कर रहा है कहने लगा अच्छा अगर ऐसी ही बात है तो कोई गवाह ले आओ मैं मान जाऊंगा उस वक्त कोई आदमी मौजूद नहीं था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे या वो शख्स था या ये तीसरा शख्स जिसे अब वो बेच रहा है ये है इतने में आप देखते हैं कि सामने से कोई साहबी गुजर रहा था उसने देखा जब अल्लाह के रसूल सलाम को आपकी तरफ आया पूछा मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान क्या माजरा है आप ने फरमाया ये भाई ये ऊंट बेच रहा था और मेरी मेरा सौदा भी हो गया और अब ये सौदे से मुकर रहा है वो ऊँट बेचने वाला ऊंट बेचने वाला बोला कि मैं फिर कह रहा हूँ आपका कोई गवाह है जो उस मौके पर मौजूद हो तो मुझे बताओ मैं ऊँट आपको दे दूँगा इस साहबी ने कहा कि हाँ मैं वो गवाह हूँ तुमने मेरे सामने कहा था कि तुम्हारी इस ऊँट की सौदा हो गया है इस शख्स से ना जिस जिसका नाम मोहम्मद सलातम है उसने जब ये कहा कि गवाही दे दी है उसने रसूल सल्लासम से ऊँट के पैसे लिए और ऊँट देकर चला गया वो ने उस साहबी से कहा गया अल्लाह के बंदे जिस वक्त मेरी और इस शख्स की बात हुई तो तू तो मौजूद भी नहीं था यहाँ पर तूने किस तरह कह दिया कि हाँ मैं गवाही देता हूँ उस हंसकर ने हंसकर अल्लाह के रसूल मेरे माँ बाप आप कुर्बान हो जब आप दो ज़ख़र जन्नत की खबरें हमें देते हैं जब आप बताते हैं कि कयामत होगी कयामत आएगी दुनिया ख़त्म हो जाएगी जब आप कहते हैं कि हशर के मैदान में हम सब खड़े होंगे अपने अल्लाह के सामने जवाब दे होंगे हम आप पर ईमान लाए हैं जब हम उन बातों पर ईमान लाए हैं उनकी तस्दीक करते हैं तो अल्लाह के रसूल ये तो ज़िंदगी का वाक़ है आप जैसा सादिक आप जैसा सच्चा इंसान जो अल्लाह का रसूल है कैसे मुमकिन है कि आपने बात ना की होती और आप ये कहते कि मैं आपके पास मौजूद था मैं क़ुरबान जाऊँ उन ईमान वालों पर उन रसूल सलाम से मोहब्बत करने वालों पर उनके ईमान का क्या हाल होगा क्या हाल होगा उनके ईमान का और उनके ईमान की वजह से उनके मरतबों का कि वो आपके एक एक, एक लफ्ज़ को अपने ईमान का हिस्सा बना लेते थे काश मेरी ज़िंदगी भी आपकी ज़िंदगी भी उस तरह हो जाए कि कोई कौल रसूल सलाम हमारे सामने हो तो हम कहें कि अल्लाह हमें भी इस पर अमल के कर, अमल करने की तोफ़ी ख़तः फरमा व माल व आखिर दावाना अनिलहमदल्ह रबालमिन